गुड इवनिंग दोस्तों, राम राम। जय हनुमान दोस्तों। क्या नज़ारे मिले यार, यहाँ पे ऑफरोडिंग करके आने का मतलब मेहनत सफल हो गया कह सकते हो एक तरह से। काफ़ी ऑफ रोडिंग था भाई। बाकी व्यू तो अमेजिंग है, प्लेस मस्त लगा। यहाँ पे कुछ पत्थर हैं, आराम से टेंट वेंट लगा सकते हैं, बैठ के चाय वाय पी के मज़े ले सकते हैं भाई। चारों तरफ से नेचर से घिरे हुए हैं, हालांकि बड़े बड़े जंगल नहीं, लेकिन दूर पहाड़ जंगल, और वो दूर अपना रिजर्वर भी थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा वहाँ से। यहाँ पे भी पहाड़ी जंगल, इस तरफ पहाड़ी जंगल, उस तरफ पहाड़, चारों तरफ से एकदम खूबसूरत व्यू। और ये पहली बार कैंपिंग करेंगे इस लोकेशन पर, ये हमारा पहला कैंपिंग, कभी आए नहीं थे। वो दूर देखिए, वो जो पहाड़ जंगल देख रहे हैं वहाँ पे, वो नीचे देखिए खेती कर रहे हैं। खूबसूरत है व्यू, लेकिन भाई अमेजिंग, मज़ा आ गया। यहाँ पे भी रात होते ही जानवर निकल सकते हैं भाई, वो पहाड़ी तो है काफ़ी दूर। एक बात बताऊं, डरोगे तो नहीं? क्या भाई? एक बार जो पोर्क्यूपाइन दिखाया था ना सोलो कैंपिंग में, हाँ रास्ता क्रॉस किया था हाँ। इसी लोकेशन के आसपास। तो ये खुला एरिया देख के धोखा मत खा जाना कि यहाँ पे कोई जानवर नहीं है बोल के। रोड भी देख के आपको थोड़ा थोड़ा सेम लगेगा, वो जो पोर्क्यूपाइन क्रॉस किया था। और बता दूं, 2 दिन पहले मस्त ठंड हो रही थी, इवन कल भी रात को क्या ठंड थी भाई। अभी देखो थोड़ी सी हल्की सी कम हुई है, क्योंकि ऊपर अचानक से बादल आ गए हैं भाई, बिन मौसम बादल, पता नहीं कैसे। और सुबह देखा कि नहीं भाई, बूंदेबांदी बारिश भी हो रहा था। हल्की हल्की छोटे छोटे बूंदे बारिश, ड्रिजलिंग बारिश थोड़ी देर के लिए हुई, ज़्यादा नहीं। तो अभी आने वाले कुछ दिनों में बारिश हो सकती है क्या, पता नहीं। हाँ, मुझे लगता है आजकल वो आम के पेड़ में फूल आ रही ना भाई, इसीलिए बारिश हो। हाँ, प्रेडिक्शन है मुझे लगता है। आम के फूलों के लिए बिल्कुल चलेगा अभी, मतलब टी शर्ट में चलेगा, मतलब हमारे लिए, क्योंकि हम इस एरिया में फेमिलियर है, लोकल है, इसीलिए चलेगा। अगर कोई बाहर से टूरिस्ट आते हैं तो वो तो अभी भी उनको कंबल चाहिए यहाँ पे खड़े होने के लिए भी, हाँ। कप कपा जाएंगे पूरा। मैं भी भाई अंदर एक बार देखो, तुमको देख के भी झटका लग जाएगा भाई। अरे बाप रे, डबल पहने हो? डबल पहना हूँ, सेम सेम भाई। अरे हाँ, ये तो कलर भी अच्छा हुआ ये पहन लिया। मैं दिखाऊं? नहीं भाई, मैंने अंदर कुछ नहीं पहना है। दिखा नहीं सकता कुछ नहीं, सिर्फ एक ये टी शर्ट है। बड़े ऊंचाई पर है ना, हवा चल रही है, ठंड लगने लगी है, इसलिए मैंने भी पहन लिया भाई जैकेट। पता नहीं आग जलाएंगे किस ओर जलाएंगे, उड़ेगा बहुत हवा से, नहीं तो खाना पकाते में मुश्किल हो जाएगा। क्या बोलते हो? ऐसे ही करना पड़ेगा मुझे लगता है। यहाँ पे थोड़ा पत्थर है भाई, गाड़ी को थोड़ा आगे लेके वहाँ पे आग जला देंगे, नहीं तो उस साइड से हवा इस ओर जाएगा ना। हाँ, यहाँ पे भी करने से होगा, बैठने के लिए चेयर जैसा भी पत्थर होगा। नहीं तो जब हवा नहीं होगी तब देखेंगे नेक्स्ट टाइम कभी। हाँ, पीछे देखो तो थोड़ा कहीं लग गया है क्या, ये जा नहीं रहा है, पूरा नहीं खींचा लगता है नीचे से। हाँ ये लग गया है। वही मैं सोच रहा था। गया? हाँ गया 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 भाई, हो गया, याद है तो? हाँ, पिछले 10 साल से ये कैंपिंग कर रहा हूँ भाई, कैसे याद नहीं रहेगा। अभी 2 कैंपिंग पहले याद है कि नहीं, ढूंढ रहे थे कहाँ की घुसाऊँ भाई बोल के, इसलिए पूछ लिया। वैसे 10 साल पहले कैंपिंग कर रही थी क्या, मुझे तो याद नहीं भाई। 10 साल पहले कब कैंपिंग किया भाई तुमने? ये थोड़ा ज़्यादा क्या बड़े बड़े फेंक रहे हो भाई तुम भी। ये थोड़ा ज़्यादा इफेक्ट दिया भाई, ये ज़्यादा ही हो गया थोड़ा। भाई जानते हो, बारिश के टाइम में इस लोकेशन पर मज़ा ही आ जाएगा। हाँ कैंपिंग में मस्त व्यू है, अमेजिंग। बस वो रास्ते में वो कीचड़ ना हो। थोड़ा ऑफ रोडिंग टाइप का नहीं था पहला वाला जो पड़ाव था रोड से, हाँ वही थोड़ा मुझे कीचड़ जैसा लगा। वो अगर सही रहा, यहाँ आ जाएगा तो मज़ा एकदम। भाई, इतने दिन इस रास्ते पे इतने दिन तक गुजरा भाई। हाँ,
ये रास्ता, ये जगह का हमको कैसे मालूम नहीं पड़ा भाई। कभी कभी मुझे नज़र आता रहा, लेकिन मैंने सोचा हाँ यहाँ पे कहाँ लोकेशन होगा, ये सोच सोच के मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। नहीं तो पिछले साल ही इस जगह पे बारिश का कैंपिंग हो जाता। वो भला है तुम थोड़ा ये करने के लिए जो उतरे, मुझे रास्ता दिख गया, मैंने देखा ये तो उतरे हैं, मैं भी थोड़ा आसपास देख लेता हूँ मज़े लेके बोल के उतर गया। और तुम जब ये कर रहे थे मैं इधर आ गया घूमते हुए थोड़ा। अच्छा हुआ भाई, कभी कभी वो भी बीच बीच में उतरना सही रहता है। सही रहता है, काम भी दे देता है भाई। और गाड़ी में क्या है भाई? और ये बैग है, पानी वाला बैग एक है। तो बताओ भाई, आज गैस में बनाएगा या कैंप फायर में बनाएगा भाई? मैं तो कहता हूँ कैंप फायर में ही बनाएंगे, गाड़ी आगे ले जाएंगे ना, यहाँ पे चूल्हा सेट कर देंगे। कैंप फायर का मज़ा किसी में नहीं मिलेगा, गैस में बस चाय बनाएंगे, ठीक है। वो तो सही कहा भाई। इतना जो सरप्राइज़ रखे हो, तब से बोले जा रहे हो, अभी तो मैं भी बहुत एक्साइटेड हो गया। ऐसा क्या लाए हो, कब से बोले जा रहे हो बोले जा रहे हो, मुझे नहीं बताओगे क्या भाई? भाई ये आज पूरा सीक्रेट है भाई। मतलब क्योंकि फिर हमारे दर्शकों के सामने ही खोलोगे? ये आइटम कभी नहीं बनाया भाई। ठीक है भाई, देखते हैं। ऐसे बनाऊंगा पूरा जिंदगी पर मुझे याद रखेगा भाई। ये हैंडल कैसे निकल गया भाई? मैं उठा रहा था, लगता है लूज हो गया था। वो हमारा छोटा यूट्यूबर हाँ, तोड़ते रहता है। वो गिरा दिया था क्या? हाँ गिरा दिया होगा लगता है, अभी लग गया। हाँ नहीं, बहुत नटखट हो रहा है भाई आजकल। आते ही तुम्हारे ऊपर चढ़ जा रहा है ना, देख रहे हो कि नहीं? हाँ भाई, मेरे कंधे पे ऊपर चढ़ जाता है। हाँ, तो मैं सोच रहा हूँ पहले ईरानी चाय बना लेंगे। हाँ ईरानी चाय, हाँ वो बीच में बनाया था ना मुझे लगता है। हाँ, उस दिन बनाया था, वो भाई आए थे ना। हाँ हाँ हाँ, वही चाय। हाँ वही वाला। हालांकि उस दिन तो थोड़ा वो हो गया था, मतलब क्या बोलते हैं, थोड़ा नॉर्मल बना था ना, थोड़ा कड़क होना चाहिए था। हाँ हाँ, इस बार कड़क बना लेंगे थोड़ा। चाय पत्ती कम गए थे बोल रहे थे वो भाई। अब सीख गया ना। हाँ हाँ, थोड़ा देखो भाई, थोड़ा आज पूरा कड़कदार होना चाहिए। बना लेते हैं। ठंडी के मौसम में प्यास लग जाता है कि भाई? इतना काम किया भाई, प्यास लग जाती है काम करते करते, सब कुछ सेटअप करते करते। देखो तो पहले लकड़ी लाने जाएंगे या चाय बनाएंगे, क्या बोल रहे हो तुम? हाँ देखेंगे भाई, ये तो हमारे लिए ये जगह तो काफ़ी नया है भाई। थोड़ा आसपास थोड़ा देखेंगे, लकड़ी का व्यवस्था करते हैं, आने के बाद चाय बनाएंगे। हाँ चलो, टेंट का दरवाज़ा बंद कर दिया, थोड़ा आसपास घूम के आते हैं, देखते हैं क्या कुछ मिलता है। बड़े लकड़ी मिले या छोटे, उठा के लेके आ जाएंगे। उजाला है ना थोड़ा थोड़ा अभी? हाँ थोड़ा थोड़ा तो उजाला है भाई, फिर हो जाएगा। इतना जल्दी अंधेरा हो जाता है पता नहीं चल रहा है। हाँ भाई छड़ी पड़ी हुई हाथ में नहीं पड़ा भाई। सेफ्टी के लिए हाँ, वो रॉड पकड़ोगे क्या? वो रॉड पकड़ लो, नहीं तो चलो। गाड़ी से निकाल देंगे, सही याद दिलाया, सही टाइम पर। जानवर चले आएगा पता नहीं चलेगा भाई। ऊपर से वो पोर्क्यूपाइन भी इसी एरिया में देखा था। भाई पकड़ लिया। चलो, अच्छा किया। जितने ऊपर जाते जा रहे हैं ठंड लगती जा रही है, हवा भी चलती जा रही है, तेज होती जा रही है। देखो नज़ारे भी मस्त बनते जा रहे हैं। वो वहाँ पे देखो टूटा हुआ झाड़ी कुछ, ये वाला, ये तो पूरा सूखा है, सूखा है। बन जाएगा मुझे लगता है। काफ़ी सूखा है ये, काफ़ी सारे हैं भाई, बहुत सारे। हाँ ये तो बन जाएगा हमारे लिए। कम बन जाएगा। हाँ चलो, और थोड़ा यहाँ पे आ जाओ, देख लेते हैं, फिर रिटर्न जाते वक्त लेके जाएंगे उसको। हाँ आपको ढूंढेंगे। यहाँ पे थोड़ा आओ भाई, देखो क्या गजब लोकेशन है। लकड़ी भी एक मिल गया, ये देखो, देखा, ये लो, ये भी एक मिल गया। नज़ारा देखो भाई, यहाँ से वो दूर छोटे छोटे गांव दिख रहे हैं, देखो पानी दिख रहा है। अमेजिंग भाई, आसपास तो कोई गांव का नज़र भी नहीं आ रहा है। वो दूर पानी के किनारे वो साइड में देखो, गांव भी काफ़ी दूर है। बहुत दूर। नज़ारे सॉलिड है भाई यहाँ से तो। ये कौन से फूल है भाई, काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे दिखे।
हाँ, नाम बढ़िया। क्या है इसका? मुझे भी पता नहीं भाई। काफ़ी वो क्या बोलते हैं, स्मेल को क्या बोलते हैं ना? खुशबू, खुशबू, खुशबू भाई। बहुत अच्छी खुशबू तो आती है। आप लोग भी बताइए कमेंट में, ये कौन सा फूल है, क्या नाम है इसका? देखा भाई विंटर की खासियत, कितनी जल्दी अंधेरा। ऊपर से ठंडी ठंडी हवा है, लेकिन ये अच्छा हो गया, लकड़ी मिल गई, बंदोबस्त हो गया। और लाइटों को भी थोड़ा सेट कर लो भाई। देखो भैया, हवा का रुख बीच बीच में चेंज होते रहता है। यहाँ पे हो जाएगा तो, नहीं तो फिर से अगर चेंज होगा तो मोड़ना पड़ेगा चूल्हे को। गाड़ी की ओर, टेंट की ओर जैसे नहीं जाएगा वैसे थोड़ा देख के लगाना पड़ेगा। भैया काफ़ी अंधेरा भी हो गया, थोड़ा चूल्हा सेटअप करके थोड़ा इधर उधर लाइट मार के भी देखना पड़ेगा भाई। वो तो है। और चाय भी बनाऊंगा बोल रहा था ना, बिना आग को वेस्ट किए चावल बिठा देंगे इधर, सेफ्टी को सेफ्टी हो जाएगा, चावल भी बन जाएगा। तब तक ये बनेगा, तब तक चाय भी बना लेंगे। क्या बोलते हो? हाँ, बहुत सही आइडिया है भाई। देखो अभी धीरे धीरे बादल गायब हो गए हैं, रात होते होते ठंड बढ़ गई। ऊपर से ठंडी ठंडी हवा है। ऊपर नज़र देखा मारा कि नहीं? देखो बादल गायब, तारे नज़र आ रहे हैं अभी। इसलिए ठंडा काफ़ी हो रहा है भाई। बढ़ गया ना अभी। नहीं मैं सोच रहा हूँ ज़्यादा ठंड क्यों लग रही है। इतना पानी के पास इतना ठंड नहीं लग रहा था। हाँ, यहाँ पे इतना ठंडा। अभी से हाथ भी पूरा सुन हो रहा है भाई। काफ़ी ठंड बढ़ गई है भाई। बहुत है। हल्का ही दिक्कत रहता है थोड़ा। लकड़ी घुसेड़ देंगे क्या? हाँ, घुसा दो। ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना चाहिए है भाई। क्या करेंगे बोलो? लगता है अभी अपने को ही डिजाइन करना पड़ेगा ये सामान सब। एक्सपीरियंस से। नहीं, ये सब ठीक है, थोड़ा दिक्कत हैंडल। होती है, हैंडल का दिक्कत है भाई। वही तो। क्या भाई लकड़ी जलाने गए? हाँ भाई, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा लकड़ी को थोड़ा अंदर घुसाना है ना। हाँ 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 घुसाने से मस्त जल जाएगा। हाँ, ठीक है, वो करके आ जाओ, मैं इधर बनाता हूँ। चलो मिलाते हैं ईरानी टी और नॉर्मल टी मिक्स हो गए इसमें, दोनों मिला के ही बनाते हैं ऐसे सुना था मैंने। ट्राई करते हैं, आज कड़क बनाऊंगा थोड़ा। डाल दिया चाय पत्ती, जला के आ गए। हाँ, चला के आ गया भाई। अब तो उस दिन से थोड़ा सीख मिला, उसी हिसाब से सुधारने की कोशिश करेंगे। बाकी यार एक और बात है, वो जो एक बार याद है गए थे, भाग गए थे हॉन्टेड कैंपिंग करने के लिए, हमारे वो भाई भी आए थे। हाँ, दूर जगह गए थे, हम्म, उनके जो बच्चे की तबीयत खराब होने की वजह से वो भैया चले गए।
फिर हम दोनों मतलब तुम जो डर गए, फिर हम दोनों को वहाँ से भागना पड़ा। फिर रात को वो ज्वाइन किए, फिर दूसरी बार कैंपिंग किए, याद है कि नहीं? हाँ याद है भाई, अच्छा हुआ उस दिन हम भाग के चले आए। उस वो काफ़ी डेंजर जगह था ना। हाँ नहीं नहीं, भाग के नहीं है, अभी दूसरी बार जाने के लिए मैं सोच रहा था लेके जाने के लिए। प्रॉब्लम ये है, वो भाई से बात कर रहा था, वहाँ पे वो गांव वाले थोड़ा वो परमिशन नहीं दे रहे हैं भाई, मतलब अभी के लिए टेम्पोररी। इसलिए ये क्या भाई, वो चावल गया लगता है भाई लकड़ी का चूल्हा से जल्दी जल्दी हो रहा है भाई। पानी निकल गया उसमें। तो बात ये है दोस्तों, वहाँ पे अभी फिलहाल वो लोकल गांव वाले वो परमिशन नहीं दे रहे हैं, थोड़ा मतलब मना कर रहे हैं। ज़्यादा एक्टिविटी हो रहे हैं तो आपको हम वो रिस्क लेने नहीं देंगे, वैसे काम नहीं करने देंगे, ऐसे बोल के, जानते हो, सुन रहे हो ना भैया? हाँ सुन रहा हूँ। हाँ, ऐसे बोल के थोड़ा मना कर रहे हैं। तुम्हारा लक अच्छा हो गया भाई, ये तो तुमको उठा के बीच में लेके जाने वाला था वहाँ पे, वो भी चुपके से। वो परमिशन नहीं दे रहे, उसकी वजह से थोड़ा डिले हो रहा है और उसको थोड़ा पोस्टपोन कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच में एक और मस्त दमदार लोकेशन मैंने देख लिया है, अभी हाल ही में एक्सप्लोर किया था, वो भी देखा हुआ है। तुमको बताया नहीं भाई वो उस जगह के बारे में। कौन सा जगह भाई? मस्त लोकेशन है, लेके जाऊंगा सरप्राइज। आज जैसे खाना तुम सरप्राइज रखे हो, वो प्लेस तुम्हारे लिए सरप्राइज। नहीं नहीं भाई, उस जगह पे तुम अकेले ही जाके आओ भाई। नहीं भाई, वो सेफ लोकेशन है, कुछ ऐसे नहीं है। ऐसे जगह पे मैं और नहीं जाऊंगा नहीं भाई। नहीं, पूरा सेफ, एकदम खुला आसमान बोल के गाना गाओगे, मस्त मजा आएगा। हॉन्टेड जगह पे और काफ़ी डिंग नहीं भाई, डिंग डेंजर बोल रहे हो क्या? डेंजर नहीं, डीप डीप भाई। डीप जगह तो डिंग क्या होता है भाई? नहीं नहीं, मस्त लोकेशन, एकदम खुला आसमान, सही है, मस्त खुला आसमान, बढ़िया लोकेशन, आओ मजा आएगा। हॉन्टेड नहीं तो? नहीं हॉन्टेड नहीं, तो फिर चलेगा भाई, मजा आएगा। तो फिर आऊँगा भाई। हाँ, डीप डीप भाई। डीप डीप है, दूर है, पास में नहीं है, थोड़ा दूर है। सेफली लेके जाऊंगा, लेके आऊंगा, फिर सिर्फ लेके नहीं जाऊंगा, लेके भी आऊंगा, घबराओ मत। इसलिए थोड़ा मैनेज कर लेना वो लोकेशन, जब तक वहाँ पे परमिशन नहीं बनता तुम्हारा लक तब तक थोड़ा अच्छा रहेगा। नहीं उस जगह पे नहीं जाएंगे भाई, परमिशन नहीं देने भी चलेगा। नहीं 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 नहीं, परमिशन तो मैं लेके ही रहूँगा, थोड़ा टाइम लगेगा। चलो इतने में ये हो गया भाई, अब दूध को बनाएंगे, समझे भैया? हाँ ये जो चाय इस बार पाउडर में बनाएंगे, दूध पाउडर में। नहीं वैसे भी वो पाउडर में ही बनता है मैक्सिमम, हाँ हाँ हाँ। उससे ही वो टेस्ट निकलता है। उस दिन से आज तो थोड़ा अलग हो रहा है, मुझे लगता है, देखते पता चला। लगेगा, अलग लगेगा आज, देखो। यहाँ पे अदरक लहसुन क्या क्या यहाँ पे नहीं डलेगा? नहीं, अदरक लहसुन मिर्ची वगैरह नहीं डलेगा भाई इसमें, ईरानी टी सिंपल में ही बनेगा। हाँ, थोड़ा मलाई मारता तो और भी अच्छा रहता, लेकिन मलाई कहाँ मिलेगा अभी बोलो, ऐसे ही काम चला लेंगे। थोड़ा शक्कर लेकिन ज़रूर से डालना होता है, थोड़ा ज़्यादा ही। डबल मेहनत करना पड़ा, लेकिन काफ़ी मेहनत के बाद बना। लेकिन चाय का फ्लेवर अभी आया, है कि नहीं? कड़कपन। उस दिन का दूध से ये थोड़ा अलग लग रहा है। एक्चुअली ईरानी टी पाउडर से ही बनाते हैं। मैंने भी जो वहाँ पे पिया था वो पाउडर, नहीं तो वो जो भैंस की दूध होता है ना, उसमें बनाते हैं, गाय के दूध से नहीं बनाते वो। ये थोड़ा मोटा होना चाहिए उसको। नहीं फ्लेवर तो अच्छा लग रहा है। आ गया फ्लेवर, आ गया आज। हमारा लोकल में ईरानी का चाय पत्ती मिल रहा है कि नहीं? नहीं भाई, ना चाय पत्ती मिलती है, ना चाय मिलता है, कुछ भी नहीं मिलता यहाँ पे। कौन सा जानवर है भाई चिल्ला रहा है? हिरन की आवाज गई क्या?
हाँ, हिरन की तरह ही लगा मुझे। हिरन चिल्ला रहा है भाई, लगता है ऐसे ही। देखो, चिल्लाया ना फिर से। ये क्या है ये जानवर? आप सुनिए दोस्तों, कमेंट में बताना कौन सा जानवर है ये। दिखाई तो नहीं दे रहा है। वो सामने के जंगल से आ रही है आवाज। मुझे लगता है ये तेंदुआ का आवाज़ नहीं तो। तेंदुआ ऐसे आवाज करेगी क्या तेंदुआ? हिरन जैसा लग रहा है मुझे भी। वो भी दो हैं। ऊपर से हल्का कोहरा भी हो गया है तो पता नहीं चल रहा है ज्यादा दूर। वो नीचे क्या है देखो, चमक रहा है, आंखें देखो। गया। ओहो, झाड़ी में भाग गया भाई। देखो, जब लाइट डाल रहे थे आवाज़ थोड़ा स्लो हो गया था क्योंकि वो डर जाता है। जब लाइट बंद कर दिया तेज आवाज़ आ रही है देखो। पता नहीं भाई, इतना टाइम से लाइट डाल रहा हूँ, पता नहीं चल रहा है क्या है, कौन सा जानवर। हिरन लग रहा है मुझे। मुझे तो कुछ तेंदुआ के जैसे आवाज़ लगा भाई। तेंदुआ नहीं लग रहा है, हिरन ही होगा। इतने में हो जाएगा तो या और बड़ा करूं? हाँ, हो जाएगा। हो जाएगा। हो जाएगा। अरे वाह, आज ये वाला छुरा उठा लाए। आज पूरा फैसल है भाई। मुझे ये तो याद ही नहीं था, वो डिब्बे में डाल दिया था। ये कब उठा लाए वो बक्से से? मैं देखा बॉक्स में रह रह के ये पूरा जंग लग रहा है। क्यों सड़ेगा बोल रहे हो? तो सेफ की तरह काटोगे क्या ऐसे पर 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 करके? वो तो मेरा इस जन्म में नहीं भाई, फिर किस जन्म में? दूसरे जन्म में ही। करो भाई, कब से इंतजार कर रहा हूँ, कब काटोगे सेफ की तरह बोल के। देखने का बहुत मन है मुझे। कितने ट्राई कर रहा हूँ भाई ऐसे। बचपन से ख्वाहिश है तुम्हें ऐसे काटते हुए देखने के लिए, सेफ की तरह कच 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 करके। वो मेरे से नहीं होगा भाई, मेरे से होगा अलग अलग रेसिपी, जबकि कभी जिंदगी में नहीं देखा होगा ऐसे वाला रेसिपी। हाँ, वो तो पता है मुझे, जिंदगी में नहीं देखा हुआ रेसिपी। लेकिन ये भी होगा भाई, हार मत मानो। थोड़ा ये आज अलग प्रोसेस से आज काटूंगा भाई, देखना चाहते हो? हाँ, वो कैसे काटोगे? देखो। अच्छा, ऐसे करने वाले हो क्या? हाँ, देखोगे कैसे होता है भाई? लाओ तो मैं थोड़ा ट्राई करता हूँ, देखते हैं। ये भी देखा था भाई बचपन में, कभी ट्राई नहीं किया, पहली बार। हाँ हाँ हाँ? ये तो काम आ गया। मस्त है भाई, बढ़िया है। तो ये छुरे में दम है लगता है, लेकिन जो भी आइटम बनेगा दमदार बनेगा, ये तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। मेन आइटम तो अभी तक मैंने भी नहीं देखा, तुम तो दिखाते ही नहीं, सीक्रेट रखे हो। लेकिन ये जो लहसुन, प्याज, अदरक, ये सब देख के, और ऊपर से ब्लेंडर है, ब्लेंड करने वाले हैं, और मसाले का जो प्रिपरेशन है उसको देख के पता लग रहा है जो भी आइटम बनेगा सॉलिड बनेगा। लेकिन अगर पसंद आएगा ये छुरी, हाँ तो नीचे हमारा लिंक आएगा, खरीद के भी घर में यूज कर सकते हो भाई। हाँ, ये सही बोला बिल्कुल दोस्तों। एक्चुअली जो भी चीज़ें हम इस्तेमाल किया करते हैं कैंपिंग में, मैक्सिमम कोशिश करता हूँ सबके लिंक डालने के लिए। कमेंट आते हैं काफ़ी, कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करते हो, थोड़ा लिंक दे दो, तो मैं कोशिश करता हूँ। पिन कमेंट में भी कुछ लिंक्स मिलेंगे आपको अमेज़ॉन के, और साथ ही साथ इन वीडियो डिस्प्ले में भी आपको नीचे छोटा सा ऐसे साइड में आ रहा होगा लिंक फ्लिपकार्ट का, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। नहीं तो उस जैसे दिखने वाले, आप क्लिक करके एक बार जाने के बाद उस जैसे दिखने वाले और भी कई सारे प्रोडक्ट्स भी देख के खरीद सकते हैं। हालांकि वो सारे जो होते हैं वो एफिलिएट होते हैं,
उससे इनडायरेक्टली सपोर्ट भी हो जाता है जो भी आप खरीदोगे। अदरक, लहसुन, फाइनली प्याज। भाई जब तक तुम उनको संभालते हो तब तक मैं इसको ब्लेंड कर लेता हूँ, हो जाएगा काम तमाम। ओए होए, जल गया भाई। ओहो, स्टार्ट हो गया। तुम्हें कैसे कुछ नहीं होता भाई? पत्थर क्या खे क्या? थोड़ा सा पानी मिला लो क्या? मिला लो, टाइट हो जाएगा, है ना? भाई मेरा ब्लेंडिंग भी हो गया, काटना भी हो गया। कम से कम अब तो बता दो आइटम क्या है? कितना इंतजार करवाओगे यार अभी? देखना चाहते हो? हाँ, तो फिर दिखाई देता हूँ भाई। काफ़ी सरप्राइज हूँ, एक्साइटेड भी हूँ क्या है देखने के लिए, क्योंकि अंडा लाने वाला था, चिकन भी लाने वाला था, सब कुछ मना कर दिया, कुछ भी मत लाओ। दिखाओ भाई। तो फिर देखो भाई, पीछे से ही ये क्या है? ये देखो, बूढ़ी बाबा, ये क्या चीज है? देखा देखा? ओहो, ये ड्राई फिश के बारे में बोल रहे थे। कैसा है देखो, इतना लंबा चौड़ा, बाप रे। खा पाओगे? समुद्र से उठा के लाई थी क्या? हर बार बोलते हो ना, मछली नहीं पकड़ते हो, नहीं पकड़ते हो बोलते हो। अच्छा, ये इसलिए- मछली पकड़ लिया? ये इसलिए ये वाला मछली लेके आया भाई। क्या समुद्र में कूद गए थे क्या इसको लाने के लिए? इसीलिए ये सारे चीजें बोल रहे थे लाने के लिए। डर लग रहा है क्या? नहीं भाई, डरूंगा क्यों? अभी खाएंगे ना, अभी डरेंगे? डरने से काम थोड़ी चलेगा। दो राउंड तो धो लिया इसको अच्छे से। अभी थोड़ा हल्दी डाल के भी एक राउंड धो लेंगे, फिर हल्दी मिला के फ्राई करेंगे, ठीक है? इससे थोड़ा हाइजीनिक हो जाएगा। हो जाएगा? हो जाएगा। एक राउंड तो धो लिया, अभी प्रिपरेशन करते हैं फ्राई करने के लिए। फिर से हल्दी डाल दिया, अच्छे से मिला के यहाँ पे निकाल लो, वहाँ पे तेल डाल के फ्राई कर लेंगे। सही से अगर पकाओगे ना, दमदार बनेगा, मटन काम नहीं आएगा। हाँ, ऐसे टेस्ट निकलेगा, लेकिन बनाना आना चाहिए थोड़ा। सारा कुछ रेडी है, मसाला बस निकालना है। पाउडर सब कुछ एक साथ निकाल लेंगे अभी से, बाद में कुछ टेंशन नहीं रहेगा। पाउडर मसाला में वही धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, मसाला पाउडर वगैरह। अच्छा, नमक चाहिए कि नहीं बोलो तो? या थोड़ा सा डालेंगे? नमक थोड़ा सा भाई। उसमें तो नमक होता है ना? हाँ, नमक होता है हमारे, सिर्फ थोड़ा, ज़्यादा भी नहीं। फ्राई करेंगे अभी? हाँ डालो भाई, तेल गर्म हो गया तो। हाँ, धीरे धीरे गर्म होगा। आग तेज है ना, फटाफट गर्म हो जाएगा, फिर डाल नहीं पाएंगे। हो गया? थोड़ा हुआ होगा तो उल्टा के देखता हूँ, नहीं तो। सबसे पहले खड़ा मसाला, इसी के साथ साथ हरा प्याज भी इसके साथ ही भुन जाएगा।
ऑलमोस्ट तो कलर आ गया, अब इसको भुनेंगे। कलर आया ना इसका भी? हाँ आ गया भाई। देखो ये भी भुन गया भाई। मसाला डाल देंगे अभी, पाउडर। हाँ डालो। बढ़िया भुन गया, तेल मसाले भी अलग हो गए। बढ़िया उबल रहा है तो मस्त बन रहा है भाई। डाल देंगे भैया ये। डाल दो भाई। भुना तो सॉलिड। भुना भाई। अब इसमें डाल देंगे पहले तो कसूरी मेथी। भैया क्या ग्रेवी, ओ हो, रहा नहीं जा रहा है भाई। भूख पड़ गई। सॉलिड पका, देख रहे हो? अपना रखे हो तो पास में? हाँ रखे हूँ भाई। क्योंकि ऐसे पीछे से ही लगातार फिर से आवाजें आने लगे हैं, इधर से उधर से। वो हिरन है या क्या है पता नहीं, फिर से चिल्लाने लगा है। और कोई अगर जानवर हुआ तो प्रोटेक्शन के लिए हो जाएगा ना, खाना खाते खाते, क्या पता है कि नहीं। हाँ आलू ग्रेवी थोड़ा चावल में मिलाया भाई। क्या पानी आ रहे हैं मुंह में सच में। भाई आलू और रहा नहीं जाता भाई, संभाला नहीं जा रहा है भाई। चखी लो, चलो। क्या लग रहा है? नंबर 1 भाई। क्या बना है भाई? तुम्हारा मुंह से देखे मुझे पानी। तुम ऐसे तो ढल रहे हो? नहीं सच में मजा आ रहा है। क्या गला है, आलू देखो, ग्रेवी देखो। है ना भाई पूछो मत भाई। नंबर 1 बना दोस्तों सच में। जो फ्राई किया उसको, स्मेल वगैरह कुछ भी नहीं, एकदम टेस्टी लग रहा है अभी। ना टेस्टी मैंने तो सोचा भी नहीं था। हाँ मैंने भी भाई, सच में। अंदर तो बहुत गर्म है। हाँ आज थोड़ा ग्लूमी कंडीशन है ना, बादलों की वजह से पूरा। बाहर तो गर्म, मतलब चलेगा, बाहर चलेगा, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी, खैर उसकी वजह से पता नहीं चला, लेकिन अंदर तो काफ़ी वार्म है भाई। बीच बीच में ठंडी लग रहा था। हाँ और बादल और फिर से ढक दिया भाई, इसलिए थोड़ा वार्म हो रहा है। मुझे तो लगता है स्लीपिंग बैग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये जैकेट में ही काम चल जाएगा। देखते हैं, वो पैर के पास ही रहने दो, है ना, जरूरत पड़ने पर ही देखेंगे। हाँ लाइट डाल दिया तो? हाँ डाल दिया। और वो जो इधर उधर भी देख लिया। और वो जो हिरन या क्या था, नहीं था तो? और नहीं देखते हैं। ठीक है, उठाना मुझे भाई। और अब रात को आया हाँ तो फिर से और लाइट डाल के देखना पड़ेगा भाई। ठीक है भाई, अभी सो जाओ। कुछ भी आए तो मुझे उठाना, मैं नहीं उठूंगा।